वेलकम बैक टू माय वीडियो। इट्स योर लकी बॉय एंड आज हम बनाने वाले हैं गेमिंग सेटअप। तो गाइस अभी हम जल्दी से एक टेबल ले लेते हैं, जो ये वाली है। ये वाली ले लेते हैं टेबल। अभी ले लेते हैं कंप्यूटर, नीचे यहीं पे मिलेगा इस शायद से। और ये रहा मॉनिटर 2 वाला, यही लेना है। अरे मैंने कहाँ जा रहा हूँ मैं, ये रहा मॉनिटर 2। जल्दी से इसको ले लेते हैं और यहाँ पे लगा देते हैं। अभी ले लेते हैं एक CPU, यहाँ पे लगा देते हैं इसको। और अभी ले लेते हैं कीबोर्ड को सीधा करते हैं और लगा देते हैं। अभी ले लेते हैं गाइस अभी एक माउस, ये वाला माउस 1, सीधा करते हैं इसको और लगा देते हैं। अभी ले लेते हैं एक PS5 लेते हैं गाइस, PS5 ये रहा गेमिंग कंसोल PS5। तो अभी ले लेते हैं एक गेम पैड और अभी ले लेते हैं एक चेयर कहाँ पे गई भाई। अभी स्पीकर ले लेते हैं और अभी लेते हैं एक चेयर ये वाली गेमिंग वाली भाई साहब, बहुत बढ़िया। ये 3800 की पड़ी, हाय बहुत महंगा। सो यही था हमारा गाइस 1,80,000 रुपये का सेटअप, गेमिंग सेटअप। सो यहाँ पे हम बैठ के ऐसे देख सकते हैं, गेमिंग कर सकते हैं सब कुछ। सो गाइस यही है आज के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, गुड बाय।